दोस्तों लंबू बौने और उसकी बीबी को देखकर बहुत हंसने लगता है, क्योंकि मोटे आदमी अपने बीबी को गोद में उठा लेते हैं और मोटू बौने को दिखाकर अपने बीबी को झूला झुलाने लगते हैं। तभी बौना आदमी एक जूता लाता है और लंबू आदमी को दिखाकर जूते में नटकस लेते हैं और उस जूते को पहनकर बौना आदमी अपने आप को फटा पोस्टर निकला हीरो समझ लेते हैं और बौना आदमी अपना टी शर्ट खोलकर फेंक देते हैं। फिर अपने बीबी को बौना आदमी दौड़कर आने के लिए बोलते हैं। तभी बौना की बीबी चप्पल खोलकर दौड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन लास्ट में जो बौना के साथ होने वाले हैं वहाँ देखकर आप भी बौना के फैन हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। पर जैसे ही बौना की बीबी बौने पर कूदती है, लंबू मोटू बौना की बीबी को देखकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि बौने को जमीन के अंदर धंसा देते हैं और उसके बाद बौने आदमी का हालत कुछ इस प्रकार हो जाते हैं।